देसी घी औषधि गुणों से भरपूर होता है। इसके सेवन से नाक में जमाव को कम करने में मदद मिलता है। साथ ही इसके इस्तेमाल से आपको अगर खर्राटे आते हों तो खर्राटे की समस्या भी दूर हो सकती है। इसके लिए आप देसी घी को हल्का गर्म करके सोने से पहले अपने नाक के दोनों छिद्रों में एक एक बूंद देसी घी गर्म करके डालें। इससे खर्राटा लेना खत्म होगा।